नीचे मत रखो भाई, बगल पे रख लो। बना सेम बना जैसे इसे लगाएंगे वो, अभी अगली दिक्कत नहीं होगी। इसका सेंसर है, इसको मत घिसो यार ऐसे, इसको अगर ऐसे घिस ये देखती है यार। बहुत तगड़ी है। दिखाओ ये कर देंगे। सामने इसी के साथ अभी नहीं लगा, 6 महीने बाद ही लगा।
वायरिंग वैसे बड़ी है। मैं सोच रहा था दूसरा वाला कैबिनेट ले लूं। उसमें वो पेड़ हो रहा था, लेकिन इसमें बड़ी यूज़ है। पीछे से लगी है। इसी वो है ना, यही तो होता है। और लैपटॉप पीसी में होगा। वो तो अपना अलग आइटम है। मैन जो भी कुछ होता है वो सारा इसी में होता है। उसको सिर्फ बस जोड़ना वो तो सिर्फ मॉनिटर हो गया अलग, मैन होता है ये। बाइक में अब तो वैसे सही दे दिया इन लोगों ने ऐसे, पहले दिक्कत होती है ये लगाने में। यही मैन होते हैं बोलते ये वाले जो है, इसी में तो मैं नहीं कर रहा था। रीसेट का अलग लग जाए, ऑडियो का अलग, तो दिक्कत होगी।
नहीं, दोनों उसी में, दोनों उसी में। SSD लगा देगा ना। और ये तो मैंने इसको नहीं पता, ये है सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़। यहाँ पे सारा कुछ दिखता है ऐसे। जो ये जो मेरा है ना SSD जो है वो मेरा 3200 मेगाहर्ट्ज़ की है, ठीक है। तो कर देना आप, ताकि सब कुछ मतलब वैसे नहीं चले। यहाँ से सारा ये मतलब जैसे हम फ़ोन की सेटिंग में घुसते हैं ना, वो देखते हैं वो होते कीमत। नहीं, वो तो उनका ही चल जाएगा भैया। अभी हार्ड डिस्क नहीं है तो वो इधर ही ठीक है। अच्छा, एक बार भैया सारा कुछ मंगवा लूँ, चेक करके दिखा देना फिर है, तो को या मैं घर पे ही कर लूँ? खुद कर लोगे, अब कुछ करना नहीं है आपको, अच्छा, क्योंकि मैं यहाँ पे सब कुछ रेडी करके दे ही रहा हूँ। अच्छा। मैं आपको एक बार भी अपना चार्ट भी दिखा दूंगा, जो अगर रह जाएगा, ताकि आप भूल जाओ तो वो कर देना अभी। ठीक है, ज्यादा कुछ अंदर है नहीं, हाँ, सब कुछ अंदर का बुक होती है। इसको अभी उतारना मत पन्नी को, अच्छा, जब लगे गंदी होने लगी है तब उतार देना, ठीक। क्योंकि कुछ दिन तो सेफ्टी बनी रहे। हाँ हाँ, ये तो है। क्योंकि हल्का सा स्क्रैच लगी ना तो ऊपर सामने दिखेंगे शीशे पे। और वाइट वाला सोच रहा था, लेकिन वो तो बहुत ही जल्दी गंदा होता नहीं होता वो, लेकिन वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ऐसा देखो, ऐसा कुछ नहीं है, वाइट वाला जल्दी 50% लोग। अच्छा, अब ओवरनाइट में वाइट तो तूने तो मना करी, क्योंकि वाइट गंदा हो जाएगा जल्दी। उसमें शीशा होता है, जब तक आप रगड़ोगे नहीं तब तक स्क्रैच आती नहीं है। नहीं, ये तो है। हर को कोई भी नहीं रगड़ता। मेरे को ले ऐसे दिखाई दे रहा। तुम्हारा समझे।